अस्सलाम वालेकुम सारिਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪਕੌੜਿਆਂ ਦੀ ਰੈਸਪੀ ਦੱਸਣ ਲਈ ਹਾਂ। ਪਹਿਲੀ ਰੈਸਪੀ ਹੈ ਪਾਲਕ ਔਰ ਪਿਆਜ਼ ਦੇ ਪਕੌੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲਈ। ਇਹ ਪਾਲਕ ਇੱਕ ਬੋਲ, ਇਹ ਪਾਲਕ ਨੂੰ ऐसा ਕੱਟਣਾ है ਤੇ ਇਹ ਪਿਆਜ਼ ਵੀ ऐसा ਕੱਟਣੇ हैं। एक प्याज, पुदीना, सबत धनिया, हाँ जी, तो यह उन्होंने विच 2 चम्मच आयल डालना। यह मसाले ने सारे, पीसी हुई लाल मिर्च, नमक, साबत धनिया, जवाइन, सफ़ेद ज़ीरा, साबत मिर्च, ये सारे मसाले एक एक चम्मच ने। तो नमक हसबे ज़ायका और तुसी अपने हिसाब नाल तुसी डाल लियो। हुण बेसन 1 कप, थोड़ा सा पानी हुण डाल के ते इनू मिक्स करना है। थोड़ा जहा और पानी डालना है। थोड़ा जिना बेकिंग पाउडर डालना है। हुण सारा तैयार कर लिया मैं तो एनू हुण साइड ते करके हुण मैं दूसरे दी तुहानूं मैं रेसिपी दसन लगी। हाँ जी, पहली मैं तुहानूं दसी है पालक और प्याज के पकौड़ियां दा रेसिपी ते हुण मैं तुहानूं दसन लगी हां चिकन के पकौड़े दी रेसिपी तुहानूं बना के दसन लगी हां। इहदे च अदरक लहसुन का पेस्ट आधी चम्मच, 1 चम्मच पीसी हुई मिर्च, लाल मिर्च, हुण सफ़ेद ज़ीरा 1 चम्मच, आधी चम्मच काली मिर्च, हाँ जी, है थोड़ा जा धनिया सबस, इनू हुण मिक्स करना। आधी चम्मच नमक का डालना है। हुण अद्धा नींबू निचोड़ दियो। अच्छी तरह मिक्स कर लिया। चिकन तो मैं तैयार कर लिया तो हुण चिकन वास्ते बेसन तैयार करांगे। आधा कप बेसन लेना है। आधी चम्मच हुण डाल दी है मिर्ची का पाउडर तो यह हुण सफ़ेद ज़ीरा यह भी डालना है आधी चम्मच, जवाइन आधी चम्मच। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ मैं घट मसाले डाले ने क्योंकि चिकन ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ मैं मसाले लगा लेने। आधी चम्मच कुटी हुई मिर्च, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ थोड़ा पानी डाल के ਤੇ ਇਹਨੂੰ बेसन ਨੂੰ मिक्स ਕਰਨ ਲਈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ चिकन ਨੂੰ मसाला लगाया ਸੀ ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ बेसन ਵਿੱਚ डालना, फिर ਇਹਨੂੰ अच्छी तरह मिक्स कर लेना। ਹੁਣ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲਈ ਹਾਂ तीसरी रेसिपी चाइनीज़ पकौड़े दी। बंद गोभी 1 प्याली, गाजर 1 प्याली, थोड़ी जी शिमला मिर्च, 2 चम्मच सोया सॉस, चिली सॉस 1 चम्मच, थोड़ा जा नमक डालना, आधी चम्मच काली मिर्च, कुटी हुई मिर्च 1 चम्मच,
सफ़ेद ज़ीरा 1 चम्मच। यह हम बेसन डालना, थोड़ा जा पानी डालना है। हम तीसरा भी मिक्सचर तैयार हो। यह हम आखिरी रेसिपी दसन ली आलू के पकौड़े। तो ये हूँ मैं थोड़े थोड़े मसाले डाला थे। 1 चम्मच लाल मिर्च, नमक आधा चम्मच, सफ़ेद ज़ीरा आधी चम्मच, चाट मसाला आधे चम्मच। हूँ मैं बेसन ये डाल लगी आधा कप। हूँ पानी पाना तो यह हूँ मिक्स कर रही हूँ। यह हूँ मैं तुहानूं दसन ली किस तरह फ्राई करनी है। यह देखो ना पालक के पकौड़े तैयार हो गए। हूँ मैं फ्राई करन लगी चिकन के पकौड़े। हूँ पालक के जो चिकन के पकौड़े तैयार हो गए। हूँ मैं बनाने लगी हाँ चाइनी पकौड़े। चाइनीज पकौड़े भी तैयार हो गए। हूँ मैं कट रही हूँ। हूँ आलू के चिप्स बना रही हूँ। आलू की चिप्स तैयार हो गई।